ये है वो टॉप 5 जानवर जिन्हें साइंटिस्टों ने तो एक्सटिंक्ट मान लिया था, लेकिन फिर वो दोबारा जिंदा मिल गए। इनमें से एक क्रिएचर को तो डायनासोर के जमाने का समझा जाता है और नंबर 1 वाले को देखकर तो साइंटिस्टों के भी होश उड़ गए। कमेंट करके बताओ, अगर तुम किसी एक एक्सटिंक्ट एनिमल को वापस ला सकते तो वो कौन सा होता। लेकिन उससे पहले अगर आज के दिन तुम्हें कोई खुशखबरी चाहिए तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके एंड तक जरूर देखना। नंबर 3, कोलीकैंथ। दोस्तों, साइंटिस्टों को इस फिश के हवाले से लगता था कि ये फिश 6.5 करोड़ साल पहले डायनासोर के टाइम ही एक्सटिंक्ट हो चुकी है। लेकिन 1938 में जब साइंटिस्टों को पानी में रिसर्च के दौरान ये मछली मिली तो वो इसे देखकर बुरी तरह हैरान रह गए। नंबर 2, बरमूडा पेट्रेल। दोस्तों, इस रेयर बर्ड को लगभग 300 साल तक एक्सटिंक्ट माना जाता था, लेकिन जब 1951 में साइंटिस्टों ने इसे दोबारा जिंदा देखा तो उनकी इस बर्ड को एक्सटिंक्ट मानने की सोच गलत साबित हो गई। नंबर 1, स्टिक इंसेक्ट। दोस्तों, इस अजीब तरीन कीड़े को लगभग 80 सालों तक एक्सटिंक्ट माना गया था, लेकिन जब 2001 में यही कीड़ा एक छोटे से आइलैंड पर जिंदा मिला तो उसके बाद साइंटिस्टों ने इस कीड़े का दोबारा से ब्रीडिंग प्रोग्राम शुरू किया ताकि ये जिंदा रह